यार मुझे ये लोग तो बिगाड़ दिया है। बिगड़ गए क्या बोल रहा है? आ जाओ आ जाओ, ये ठंडी के मौसम में तुम लोग को ठंडा करना मेरा नाम है। हाँ छोटे मेरे को नहीं चाहती मेरा है क्या? इधर उधर हाँ उठा ले उठा ले। देख कॉटन कैंडी आइसक्रीम हूँ मैं, कुल्फी वाली आइसक्रीम। इसकी खाते ही पानी आ जाता है। खाते रहो बोल तो बोल तो लेकिन बहुत तेरी मेहमान मैं डाल दो जल्दी खा ले चुड़ैल खा ले जल्दी तो पिघल जाती गिर जाऊंगा इधर। अच्छा तो जल्दी